अगर आप उनमें से हैं जिन्हें ऐसा लगता है कि आपने किसी के लिए बहुत कुछ किया है, बहुत दिया है उन्हें, आपने रिश्तों को बहुत संभाला है और आपने ये महसूस किया है कि उसकी कोई कदर नहीं हुई, तो सच कहूं, हो सकता है कोई कर्जा था आप पे जो आपने उतार दिया। ये सोच के खुश रहिए। कभी कभार हम नहीं जानते कि कौन सा हिसाब होता है, बस कर्जा होता है और वो उतारना होता है। ये सोचकर खुश रहिए।